राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं? मैं सार्थक भारद्वाज आपको लेकर आया हूँ हरिद्वार नगरी के कनकल क्षेत्र में एक पुल के पास मैं खड़ा हूँ दोस्तों। यहाँ आप देख सकते हैं गंगा जी का जो जल है कितना गंदा आ रहा है। जो उत्तराखंड के हमारे पहाड़ हैं वहाँ पे भारी वर्षा होने के कारण आप देख सकते हैं कितना गंदा जल आ रहा है। दोस्तों, आप अगर गंगा जी में स्नान करें तो थोड़ा सावधानी से करें, क्योंकि आप देख ही सकते हैं, मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ कितना गंदा आ रहा है। थोड़ा सावधानी से रहें, और अगर ये वीडियो हमारी अच्छी लगी हो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता है अगले व्लॉग में। राधे राधे।